नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका द पामिस्ट्री एंड एस्ट्रोलॉजी हाउस में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे नेल्स के बारे में, नाखूनों के बारे में। आप नाखूनों के द्वारा अपने पार्टनर को कैसे जान सकते हैं। देखिए, अपने पार्टनर की हाथ की हर रेखाएं देखना पॉसिबल नहीं होता, समझना पॉसिबल नहीं है कि पूरा हाथ उसका क्या कहता है, पर खाली नाखून देख के आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, समझ सकते हैं कि उसके मन में क्या चल रहा है। कहीं वो आपको कि टुवर्ड्स लॉयल है या आपको धोखा तो नहीं देगा, या उसका आगे का जीवन कैसा रहेगा। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही दबाइए बेल आइकन ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए। तो आइए समझते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे कि जिस पर्सन के नाखून कुछ उभरे हुए होते हैं, लाल लाल होते हैं, तो वह पर्सन ऐश्वर्यशाली टाइप के होते हैं। तो उन पे धन की कोई प्रॉब्लम नहीं रहती, लाइफ में फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स नहीं आती, लक हमेशा अच्छा रहता है। तो नाखून उभरे हुए होने चाहिए और साथ ही थोड़ा पिंकिश टाइप के, लाल टाइप के होने चाहिए। ऐसे में अगर नाखून जैसे कांतिहीन टाइप के हों, जैसे उसमें चमक ना हो, नाखूनों में खुरदुरे से हों, जैसे ये देखिए इस फिंगर पे मैंने बनाने की कोशिश की है, ऐसे खुरदुरे टाइप के हों या इस टाइप के ऐसे लाइंस आ रही हों, ब्रिटल टाइप के जो नेल्स होते हैं, खुरदुरे से नेल्स होते हैं, तो ऐसा पर्सन का लक बहुत अच्छा नहीं माना जाता है। ऐसे पर्सन मतलब उनके परेशानियों से घिरा हुआ जीवन होता है। वह पर्सन उसके लाइफ में स्ट्रगल बहुत ज़्यादा रहता है। अगर नाखून पीले हों, वाइट टाइप के हों और उस पर धब्बे से हों, तो ऐसे नाखून अशुभ माने जाते हैं। ऐसे नाखून जो होते हैं वो चीज़ों का अभाव कराते हैं, जैसे हर चीज़ की कमी रहती है, कोई भी काम करने निकले वो पूरा नहीं होता, इस टाइप का होता है। और जैसे काले और टेढ़े मेढ़े नाखून होते हैं, तो ऐसे में जो पर्सन होते हैं उनकी लाइफ जो होती है चिंता में बीतती है, कलेश के उनके घर का जो एटमॉस्फेयर होता है कलेश नुमा टाइप का सा होता है। और उसमें ये होता है कि अगर कोई आपका पार्टनर नाखून चबाता हो तो वो एक तरह का बैड लक होता है। नाखून चबाना कोई अच्छी आदत नहीं मानी जाती, और साथ ही नाखून चबाने से ये माना जाता है कि उसकी कुछ रिलायबिलिटी नहीं होती, वह पर्सन की बातों का यकीन नहीं करना चाहिए, वह पर्सन कभी भी धोखा दे सकता है। नाखून में अगर नीलापन हो, अगर ब्लू कलर का उसमें शेड आ रहा हो, नाखून में नीले टाइप के नाखून हो, तो समझना चाहिए कि कुछ हृदय रोग, कुछ हार्ट डिसीज़ का इंडिकेशन है ये। अगर किसी पर्सन के नाखून में जैसे लाल हो और ऊंचाई लिए हुए हों, थोड़ा सा पिंक टाइप के और ऊंचाई लिए हुए नाखून हो, तो वह बहुत अच्छे माना जाता है, चाहे वो बॉय हो चाहे वो गर्ल हो। वह मतलब निष्ठावान कह सकते हैं और लकी, सौभाग्यवती टाइप, मतलब ऐसे पर्सन्स बहुत लकी होते हैं, लाइफ में बहुत आगे जाते हैं और उनकी लाइफ में मतलब जैसे हर चीज़ की सुख सुविधा, हर चीज़ के ऐशो आराम उनकी लाइफ में आता है, चाहे वो गाड़ी से संबंधित हो, चाहे वो प्रॉपर्टी से संबंधित हो, रुपए पैसे की बात हो, हर चीज़ में लक उनका साथ देता है, हर चीज़ से लाइफ उनकी फुलफिल्ड रहती है। तो ये तो हुई आज के अपने पार्टनर के नाखूनों से भविष्य जानने की बात। सेकंड पार्ट में मैं आपको बताऊंगी कि अगर नाखूनों पे अलग अलग तरह के चिन्ह होते हैं, साइंस होते हैं, तो उनका क्या मीनिंग होता है। प्लीज़ मेरे चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करिए और साथ ही मेरे को कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। और अच्छा सोचें, अच्छे कर्म करें तो आपके साथ भी अच्छा ही होगा। नमस्कार।